व्लॉग, न्यू गेमिंग व्लॉग। आज मैं पीवीपी करने के आपको दिखाने वाला हूँ। पीवीपी वर्ल्ड, हाँ क्रिएटिव, क्योंकि मैं ज़ॉम्बी के साथ ही करने वाला हूँ। अरे हाँ, ऐसे जगह पे नहीं, एडवांस में मैं फ्लैट वर्ल्ड में करूँगा, थोड़ा अच्छा लगेगा दोस्तों। अभी दोस्तों मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ वरना बहुत लेट हो गई है। ओके, स्किप करता हूँ, स्किप करने जा रहा हूँ। 3, 2, 1 एंड गो। दोस्तों मैं वर्ल्ड में आ गया, मैंने वीडियो को स्किप कर दिया था। आज मुझे आपको पीवीपी करके दिखाना है। स्किन मैंने कौन सी पहनी है? अरे यार दोस्तों, क्रिश्चियन तो बड़ी सस्ते बन रहा है, मगर ज़्यादा हिट मारने इसलिए लकड़ी की सॉर्ड, और मुझे आर्मर लेना चाहिए चैन का, थोड़ा सा कॉपर का, थोड़ा सा लेदर का, थोड़ा सा गोल्ड का। क्या बन गया मेरा ओपी आर्मर दोस्तों। बस पीवीपी की चीज़ें लेने हैं, बस एक कैट फूड और थोड़े ज़ॉम्बी एग्स। खुद को इतना गंदा सामान दे रहा हूँ। ये तो करना भी है दोस्तों, आप सबने कहा है, आप सबके होते ही मैं कर रहा हूँ। अरे यार चलो रात कर देता हूँ। है ये ऑप्शन खा गया ब्रो, लिखना पड़ेगा स्लैश सेट नाइट। अरे मारना मत, नाइट रात करता दोस्तों, हो नहीं रहा, क्या करूँ। करता हाथों से अभी के लिए, रात होने का दोस्तों समय करता तब तक। तो मैं थोड़ा इसके ऊपर थोड़ी मस्त प्रैक्टिस तो हो रही है, प्रैक्टिस ठीक ही हो रही है। ज़ॉम्बी के साथ करूँगा तब पता चलेगी मेरी रियल प्रैक्टिस। इसकी हेल्प बहुत होती है, इसको मैं शॉर्ट से क्रिटिक बेचारों को इतना मारा, क्रिट इतना भी नहीं मारने का दोस्तों। मैं इतने छोटे से हैंड को लगेगा क्या दोस्तों क्रिट? देखिए 1, 2, 3। अरे ओ दोस्तों जैसे कि हम पीवीपी आपको दिखा रहे थे और ये तो ऑप्शन ही चला गया। अब क्या करें, मोजेंज लिखना ही पड़ेगा। चीज थोड़ी सेट नाइट का हो जाए अवेलेबल। ये अच्छा अनेबल चीज अनेबल नहीं है मतलब। अरे पता नहीं दोस्तों क्या चल रहा है। तब तक मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ रात होने का इंतजार के बारे में। दोस्तों अभी मैंने एक ज़ॉम्बी को स्पॉन किया, ये पता नहीं कैसे एक हैमरेट के साथ स्पॉन हो गया। ये तो सही है दोस्तों, अब मुझे सर्वाइवल में आके इसके साथ पीवीपी करनी पड़ेंगी। अरे मैं तो अभी भी नूब हूँ और नूब ही रहूँगा। अरे ये तुक्का सा मारा था। अरे इसको नहीं मिला, पहले इसको भेजो, इसको हमें बचाना। इसे भेजो यार, मुझे भी आग लगा दी। फील होता है मेरा कैरेक्टर, तब मैं इसको बनाता हूँ। अबे इतना दूर से मार रहा है। दोस्तों अभी थोड़ी देर, अरे इसको है सबको मारूंगा एक बहुत होते हैं। एक दो गया। ओह प्लीज आ जाओ। गया मेरा आगे मुझे बता रहा अभी तक। हाँ फल गए दोस्तों मेरी। ये तो गया। अगर कोई
दोस्तों इतने खराब आर्मर के साथ तो मैं नहीं लड़ सकता। और ये बच्चा है मैंने दोस्तों खाना खा लेता हूँ, दूर दूर से मारूंगा इसको। ये मैं ही गया दोस्तों, क्या करूँ। चलो इस बार थोड़ा सा अच्छा लेंगे सामान। इस बार बस मुझे चाहिए आर्मर, बस ढंग का चाहिए। तो बस आयरन का आर्मर मुझे चाहिए था। आप सब बोलोगे तो मैं यार अपना आर्मर बदल लूँगा, सबसे गंदा भी आर्मर लूँगा 7 साल। बस चटपटी ली अच्छी। देख लीजिए दोस्तों, देख लीजिए मैंने क्या। और ज़ॉम्बी अभी लगेगा। और रात नहीं हो रही दोस्तों, ये रात नहीं हो रही ना, ये तो नाइट। ओ ये आ गया नाइट का ऑप्शन, नाइट करने का ऑप्शन आ गया। नाइट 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 नाइट, ओ नाइट करेंगे। अब जरा मैं ज़ॉम्बी को बुला के इनके साथ खेल सकता है आसानी से। नहीं लग रहा दोस्तों, मैं नहीं मार पा रहा इसको, पता नहीं क्या। अरे यार दोस्तों मैं बेकार खेलता हूँ। एक तो इन मॉब को तो एम भी नहीं लगाना होता। हम बेचारे एक ज़ॉम्बी को नहीं मार पाते। इस शीप को तो ऐसे मारूंगा यार। ये ओ यस, ये दिमाग ये। अरे यार इतने दूर से मारता है मुझे, इसलिए गुस्सा। 360 मारता है सब। बस मैं इसको 0 HP। कितने सारे मॉब स्पॉन हो रहे हैं दोस्तों। पूरे ध्यान, थोड़ा डिस्टेंस भी रखना होता है। अब मैं आने वाला प्लेयर के साथ, ये मुझे पता चला। मैं जरा कॉम्बो बना उसके ऊपर सेक्रेट चैन चलो कोशिश करता हूँ। मैं मरने वाला मर गया नहीं करना चाहिए। हील जल्दी मेरा कैरेक्टर हील नहीं होगा तो इसको और डिस्टेंस भी रखना है तो। यार दोस्तों मुझे डर लग रहा है। ये क्या है? वो स्पीयर इसको तो मैं से मारूंगा। अब दोस्तों अब मैं थक गया, अब मुझे लेना पड़ेगा थोड़े ढंग की शॉर्ट, आयरन की शॉर्ट। और मुझे आयरन, पूरा आयरन का आर्मर लेना। मैं पूरे पंतों को पूरा मारूंगा। अब मैं बहुत अच्छा दोस्तों, पक्का से पक्का शील्ड भी लेके चलता हूँ। ये मेरी किट है। इतना ख़राब सामान है तो कौन ही मान पाएगा। और मुझे एग चाहिए था जरा सा गोल्डन। थोड़े गैप्स चाहिए, 32 रख लेता हूँ। अच्छा मुझे से यार स्पीयर बढ़िया यूज़ करते थे। स्पीयर एक मुझे भी ले लेता हूँ, क्या पता कैसे यूज़ करते हैं कि देख सीख लूँगा। वैसे दोस्तों मैं खेलना भूल चुका हूँ, इसलिए
बस बच गया। यस हाँ बेटा। शील्ड को डिसेबल करता है। इसको स्पीड देने का मौका, इसको तो मार के बचाओ यार। इसमें इस्तेमाल नहीं करता, गैप इसमें इस्तेमाल नहीं करना। सोडे इसके पास, सोडे सोडे हम नहीं बचा मुझे नहीं चलाना आता मेरा यार। इसको क्रिटी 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 नहीं रहा दोस्तों। ये कैसे हो सकता है? मैं अपना सामान लेने जा रहा हूँ, ये तो भाई गलत बात है, गलत बात है दोस्तों। ये मेरा सामान कहाँ है? तुझे तो ये बस स्पाइडर से पंगा लो दोस्तों। तो खुद आ रहे वो गोल्डन एप्पल है, ये कहाँ से मिला? किसी ने तो मेरा सामान लिया है, पक्का किसी ज़ॉम्बी ने मेरा सामान लिया है। गोल्डन एप्पल कहाँ से मिला? गोल्डन एप्पल, अच्छा ये नहीं, मुझे इससे मतलब नहीं, मुझे उसको मारना बस। अगर मैंने इसमें तो शुरू हो जाता। खुद चल रहा है, बताएंगे आपको। ओ तीर को डॉच करता है, स्केलेटन से बहुत डर भी लगता है कि कौन मारा पीछे से। तो मुझे क्या बोलना अलग मेरी जॉयस्टिक कितनी धीरे चल रही है। 10 की 10 होती है। अरे दोस्तों मेरी अभी पीवीपी ढंग की नहीं है। मैं आपको एक ड्रिल बताता हूँ जिससे कि आपकी पीवीपी तो अच्छी होगी। और अब देखिए सेट हो रहा है। 3 ब्लॉक इधर रखिए। अरे यार
ये हो गया, इसको इधर रखते हैं। ऐसे प्रैक्टिस करनी है। देखिए मेरा एम कितना परफेक्ट है, मेरा कितना अच्छा एम लग रहा है, मगर मैं फिर भी मुझे डॉज चलना नहीं आता है। मेरा एम तो बढ़िया है दोस्तों, उसके ऊपर ट्राई करते हैं। इधर ही आऊँगा वापस, देखो जरा अपना एम। यार मैं इसके ऊपर, इन सब के ऊपर पीवीपी गॉड बन जाता है, ये मॉब के ऊपर थोड़ा सा बन जाता है। देखो कितना मस्त मान लो दोस्तों, प्लेयर के साथ भी यही होता है, मगर कोई नहीं। ये देखो ये कितना मस्त, ये काव कोई नहीं आता, ये Who is Malinga? देखो दोस्तों ये इधर ही आएंगे, मगर क्या मुझे मारना इसको। तो दोस्तों आज की वीडियो का एंड इधर ही करते हैं। आज इतना ही, बाय बाय। लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, लाइक एंड सब्सक्राइब करके ही जाइएगा अगर जाना है तो। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।